संबलपुर अबकारी विभाग जबत कला विपुल कप सिरफ। अबकारी गोइंदा विभाग पक्षरु कतरबगा थाना अंतर्गत रुणीमहुल गांव एक कप सिरफ को जबत करा। जबत कप सिरफ परिमाण 900 बोतल रही घटना जन को गिरफ्त कर धनुपाली थाना शर्लाकानी रे चढ़ाऊ कर 30 लिटर देशी मद जबत कर सहित 2 जन को गिरफ्त कर अबकारी विभाग। संबलपुर अबकारी विभाग जबत कला विपुल कप सिरफ। अबकारी गोइंदा विभाग पक्षरु कतरबगा थाना अंतर्गत रुणीमहुल गांव एक कप सिरफ को जबत कर। जबत कप सिरफ परिमाण 900 बोतल रही घटना जन को गिरफ्त कर धनुपाली थाना शर्लाकानी रे चढ़ाऊ कर 30 लिटर देशी मद जबत कर सहित 2 जन को गिरफ्त कर अबकारी विभाग।